हे हाय, दिस इज huzaifa फ्रॉम पेट्स वर्ल्ड एंड एंटरटेनमेंट। तो गाइस, आज हम आए हैं न्यू वीडियो के साथ और इस वीडियो में हम आपको कट्टू का माल दिखाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये एसके गुड फार्म पर है। पहले भी हमने उनके वीडियो डाले दो, एक कटिंग का डाले थे और एक सूरत का लॉट डाले थे। तो कोई भी भाई अगर इंटरेस्ट हो तो आप उनको कांटेक्ट करो, नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हूँ। ये एसके गुड फार्म पर है जो अजमेर में है। ट्रांसपोर्टेशन हर जगह करवा देंगे। तो कोई भी भाई अगर इंटरेस्ट हो तो आप उनको कांटेक्ट कर सकते। ये लॉट में 15 से लेके 20 केजी तक का बकरे हैं। प्राइस वो आपको कॉल पर बता देंगे। तो गाइस, जिस किसी को भी अपने पेट्स की वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड करवाना हो तो मुझे कांटेक्ट करो, मेरा भी नंबर डिस्क्रिप्शन में। तो गाइस, अभी हम ये वीडियो एंड करते हैं। मेरा इंस्टाग्राम पेज भी है, वहाँ पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, पेट्स वर्ल्ड एंड एंटरटेनमेंट करके। तो गाइस, अभी हम ये वीडियो एंड करते हैं। ये वीडियो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करना। अल्लाह हाफिज़।